मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप बना बच्चों का कातिल। एक के बाद एक 20 से ज्यादा बच्चों की दर्दनाक मौत ने पूरे देश को हिला दिया है। जांच में सामने आया है, इस सिरप में मिला डाइथिलीन ग्लाइकॉल नाम का जहरीला केमिकल। यही केमिकल बच्चों की किडनी फेल और लीवर डैमेज का कारण बना। राज्य सरकार ने तुरंत सिरप की बिक्री पर लगाई रोक और केंद्र ने चेतावनी जारी की है। 2 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप बिल्कुल न दे। ये हादसा याद दिलाता है, हर दवा भरोसे की नहीं होती, सावधानी ही सुरक्षा है।